बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ क्रीमी गार्लिक चिकन के सैंडविचेस या चीज़ सैंडविचेस कह लें। जी, मैंने ले लिए हैं चिकन के 2 ब्रेस्ट और इनके मैं अब स्लाइसेस कर लिया। एक सॉस पैन और उसमें 2 टेबलस्पून के करीब ऑयल डाल दिया है और इस ऑयल को अंदर जो है मैं डालने लगी 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। जी, 1 मिनट तक मैंने जो लहसुन अदरक के पेस्ट को फ्राई कर लिया। देखिए हल्का सा गोल्डन कलर का हो चुका है और यहीं पे हम ऐड कर देंगे अपना कटा हुआ चिकन। मिक्स कर लेते हैं। चिकन को 2 मिनट तक फ्राई किया है मीडियम फ्लेम पर। तो चिकन ने जो है अपना पानी छोड़ दिया है, तो बस हम इसको उतनी देर कुक करते हैं कि जितनी तक कि जो पानी है ये एब्जॉर्ब हो जाए। ये देखते हैं जो चिकन ने पानी छोड़ा था वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम इस चिकन को निकाल लेते हैं बाहर। जी, चिकन को मैंने पैन से बाहर निकाल लिया है। अब मैं यहीं पे ऐड कर दूँगी 2 टेबलस्पून बटर। कर लेते हैं। ऐड कर दूँगी 2 से 3 टेबलस्पून चॉप किया हुआ प्याज और 1 टीस्पून लहसुन चॉप किया हुआ। इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। बस इसको 1 से 2 मिनट देंगे कि हमने सौटे करना है प्याज को और लहसुन। जी, हल्का सा सौटे हो चुका है। अब हम फ्लेम कर देते हैं बंद और फ्लेम बंद करने के बाद मैं ऐड कर दूँगी 1 टेबलस्पून मैदा। इसको कर लेते हैं मिक्स। जी, अब मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पे 1 डेसीलीटर यानी कि 100 ml क्रीम। और इसको दोबारा रख देते हैं चूल्हे पे और इसको कर लेते हैं हम मिक्स। जब हमने इसको अच्छे से मिक्स किया तो ये थिक सी पेस्ट में आ गया। अब ऐड कर दूंगी 1/2 टीस्पून ब्लैक पेपर का पाउडर, 1/2 टीस्पून ही नमक, 1/2 टीस्पून ही ऑरिगेनो। इसको कर लेते हैं मिक्स। जी, नमक मिर्च अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगी 2 टेबलस्पून मिल्क। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और चूल्हे को फिर से ऑन कर लेते हैं। और अभी देखें इसको मिक्स कर लिया मैंने। अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगी अपना फ्राई किया हुआ चिकन। इसको अच्छे से हम कर लेते हैं मिक्सी। तो हमारे जो चिकन क्रीमी गार्लिक चिकन जो है ये हो गई है रेडी। तो इसको हम कर लेते हैं साइड पर 2 स्लाइसेस और इसके ऊपर मैं डाल दूंगी अपना क्रीमी गार्लिक चिकन। मैंने क्रीमी गार्लिक चिकन जो है स्लाइस के ऊपर डाल लिया है। अब अगर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ी सी केचप या स्वीट चिली सॉस डाल लें और उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ का रखते हैं स्लाइस। बिस्मिल्लाह। और अब इसको हम ऊपर से है ग्रिल पैन में हम जो है थोड़ा सा बटर या ऑयल ऐड कर लें और इस बटर को हम कर लेते हैं ब्रश से ब्रश। जी, बटर जो है अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम अपना जो सैंडविच बनाया था उसको हम पैन के ऊपर रख देते हैं। बिस्मिल्लाह।
1 से 2 मिनट या तब तक हम इसको एक साइड से कुक करेंगे कि इस पर गोल्डन सा कलर आ जाए अच्छे से, जो हमारा स्लाइस है वो टोस्ट हो जाए। तो हम चेक कर लेते हैं। देखिए जनाब, हमने इसकी साइड चेंज किया, कितने मज़े से ये ग्रिल हो चुका है टोस्ट। तो दूसरी साइड से भी हम इसी तरह इसको ग्रिल कर लेते हैं। ये देखिए जनाब, हमारा जो टोस्ट है बिल्कुल रेडी है। तैयार है हमारा मज़ेदार चिकन क्रीमी गार्लिक चीज़ सैंडविचेस। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी इसे शेयर, लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Oh, we are not alone. We have Allah. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمال.